नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं ये कॉर्सर CX 500 पावर सप्लाई। आप जैसे ही देख सकते हैं इस पावर सप्लाई के साथ हमें 3 साल की वारंटी मिलती है और ये 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड है, वो जो कि बहुत अच्छा है इस प्राइस रेंज में। और इसका प्लास्टिक निकालते हैं हम। बॉक्स को अच्छी बहुत फिनिश है, मैट फिनिश टाइप है। और गाइस, अगर आपको लाइक कौन सा भी पावर सप्लाई लेना होगा तो आप ज़रूर CX सीरीज़ ही देखे। बजट में VX सीरीज़ भी है बट वो इतना अच्छा नहीं है, सो आई वुड रिकमेंडेड गोइंग फॉर द VS सीरीज़, नो सॉरी, द CX सीरीज़ एंड नॉट द VS सीरीज़। एंड अभी हम बॉक्स खोल रहे हैं। बॉक्स के अंदर हमें बहुत सारा मटेरियल मिलता है। तो ये है एक पावर केबल, और जैसे कि आप देख सकते हैं ये पावर केबल इंडियन स्टाइल नहीं है, इसमें फ्लैट पिन्स है, तो आपको कन्वर्टर तो लगेगा ही, और 3 पिन कन्वर्टर लगेगा। तो आपको ये अपने एक जनरल स्टोर में मिल जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक स्टोर में। और आपको कुछ मिलता है वारंटी और मैनुअल्स, और ये कुछ स्प्रिंग्स है आप जो आपके PC के वायर्स को बांध सकते हैं। और ये है अपना मेन PSUR या SMPU, क्या कुछ भी बोल सकते हैं आप, इतना कुछ ही नहीं। ये अच्छे से पैक्ड है बबल रैप में। तो हम ये बॉक्स खोलते हैं और देखते हैं कि अंदर क्या है। तो आप जैसे कि देख सकते हैं ये नॉन मॉड्यूलर है, तो आप इसके वायर नहीं निकाल सकते। पर आई थिंक इतना कुछ प्रॉब्लम नहीं हो सकता, क्योंकि ये बजट गेमिंग है और लाइक बजट हम बिल्ड कर रहे हैं, तो इतना कुछ प्रॉब्लम नहीं है। और वैसे भी हमने केस जो लिया है उसमें नीचे हम छुपा के रख सकते हैं वायर। तो आप जैसे कि देख सकते हैं कॉर्सर की ब्रांडिंग भी है, और इधर एक प्लास्टिक है, और मुझे नहीं पता वो निकालना होता है कि नहीं निकालना होता है, आई थिंक निकालना होता है। और इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है, जैसे आप देख सकते हैं। अगर इसको आपका फुल रिव्यू या फिर और कुछ आपको जानना है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर हम कमेंट कीजिए, और हम रिप्लाई तो ज़रूर देंगे। और गाइस, दिस इज़ इट फॉर दिस वीडियो। एंड हम एक गिव अवे भी कर रहे हैं छोटा सा, तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। थैंक यू गाइस।